रहमानिर रहीम अज़ीज़ अम्माद फाउजबल तालिबात बसमिल्लमरहीम अजीर व रहमतुल्लाहि व बरकातु अल्लाह ताला के फज़ल से आज हम अरबी ग्रामर के पहले सबक का आगाज करने जा रहे हैं दुआ रहना अल्लाह तबारक व ताली फरमाए अज़ीज़ तलबा सबसे पहले बुनियादी हरूफ हरूफुल्हिजा हर जबान को सीखने से पहले उसके बुनियादी हरूफ़ सीखे जाते हैं जिस तरह इंग्लिश में जब हम सीखते हैं तो अल्फ़ाबेट ए बी सी सबसे पहले सीखते हैं उर्दू सीखते हैं तो बे ते से सीखते हैं तो इसी तरह अरबी के बुनियादी हरूफ हम सीखेंगे ये पहले भी हम सीख चुके हैं अपने चैनल पर लेकिन आज क्योंकि हम इस टॉपिक को डिस्कशन करने जा रहे हैं इसके बारे में पढ़ रहे हैं टॉपिक से पहले भी हम इनको सीखेंगे तो बग़ैर टाइम ज़ाया किए हम बोर्ड पर चलते हैं तो सबसे पहले जी हरुफ लिहिजा कितने हैं ये देखते हैं साथ साथ अलिफ ता, ता, जा, जा, सौ फ लैम नून वा और या। इन हरूफ को जरा गिनती कर लें तो कितने हरूफ बनते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सताईस अट्ठाईस तो अट्ठाईस मजीद आप देख लें तो हर लाइन में मैंने सात हरफ लिखे हैं और चार लाइने हैं और सेवन फोर जार अट्ठाईस या फिर आ, ये भी हम कर सकते हैं उर्दू में आप करें कि सात चार बार अट्ठाईस और सात चौका अट्ठाईस मिसाल के तौर पर इसमें एक हर्फ नहीं है वो कौन सा नहीं है अक्सर से ये सवाल आता है जी हमज़ा इसमें नहीं लिखा तो हमजा और अल्फ़ का फर्क क्या है कि ये अल्फ़ है अगर इसके ऊपर हरकत आ जाए कोई भी हरकत आ जाए ज़बरदेर पेश आ जाए तो ये हमजा बन जाता है हमजा की एक शक्ल ये भी है दूसरी शक्ल ये भी है कि हमजा इस शक्ल में भी लिखा जाता है तो बहरहाल इस पर मैं ज़्यादा बात इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि ये डिटेल वीडियो पहले उसमें जो वो तजवीज़ कुरान वाले भी हमने दे दी है बस इसको आप वहाँ से देख लें जिन लोगों ने नहीं देखी या थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है अभी तक तो वहाँ पे हमने डिटेल बताया है दो हरफी तीन हरफी लफज क्या है कि उनको पढ़ने का तरीका कार क्या है किस हरफ को लंबा करना है कितना लंबा करना है तो ये ऊपर मैं साथ लिंक भी दे रहा हूँ इसमें भी आपने आई बटन में चेक कर लेना है कि ये वीडियो जो ना न वो आ, उसके अंदर ये की तफसील आ रही है उसके बाद आप देखते हैं इसमें कुछ हरूफ ऐसे जो उर्दू में हैं यहाँ पे नहीं है हैं काफ के बाद उर्दू में गाफ आता है यहाँ पे नहीं है अरबी में तो इसलिए अरबी और उर्दू के हरूफ में बुनियादी तौर पर फ़र्क़ है वो ज़्यादा बनते हैं वो सैंतीस या बावन भी बनते हैं क्योंकि बाद हरूफ डबल होते हैं जिस तरह ये दाल है तो साथ दो चश्मी चश्मे आ जाती है तो डाल भारी आवाज़ के साथ पढ़ा जाता है तो सिर्फ दाल होगा तो वो हल्की आवाज़ के साथ पढ़ा जाता है तो इस तरह कुछ डबल हरूफ भी आ जाते हैं दाल और क्या नाम है यहाँ पर कुछ हरूफ वो उसके अलावा भी मिस है अलिफ तो बे के बाद वहाँ पे आ जाता है पे यहाँ पर सिर्फ अलिफ बे टे आ रहा है पे नहीं आ रहा टे भी नहीं है तो ये चीज़ें कुछ टे भी नहीं है ये आ, कुछ जो हरूफ हैं वो अरबी में नहीं है उर्दू में हैं इसलिए इन चीज़ों को मद्देनज़र रखें और साथ साथ उनको पढ़ने का तरीक़ा भी देख लें कि इनका पढ़ने का तरीका क्या है और आ, उसके बाद दूसरी चीज़ जो हमने सीखनी है इसके बाद वो हरूफ की समझ आ गई कि कितने हरूफ हैं तो उसके बाद दूसरी चीज़ है हराकत ये भी हम पहले पढ़ चुके हैं मज़ीद हम इसको थोड़ा सा देखेंगे कि हराकत क्या होती है हराक़ अगर ऊपर आ जाए ज़बर नीचे आ जाए ये तो शेर ये अलामत ऊपर आ जाए तो पेश जबर जैर पेश ये तीन हरकत हैं तो एक हरकत जबर जेर पेश तो उसके अलावा इसके साथ ही दूसरी भी हैं तनवीन तनवीन में दो जबर हो जाती उसी तरह नीचे दो जेर हो जाते है उसी तरह ऊपर दो पेश आ जाती हैं इसको तनवीन कहा जाता है यानी दो आ जाए तो तनवीन एक आ जाए तो जबर ज़ेर पेश इनके हरबी नाम क्या हैं इनके अभी नाम है फतह, कसरा और जमा ये भी आप थोड़ा ध्यान में रखें इसके अलावा दीगर दीगराम भी हैं वो दीगर अलात कौन सी हैं मिसाल के तौर तो पर ऊपर ये वाली लामत आ जाए छोटी दाल की तरह तो ये इसको कहते हैं जज्म या सुकून और ये वाली लामत आ जाए तो शाद कहलाती है क्योंकि इनका भी साथ साथ इस्तेमाल होता जाएगा तो आ, इनकी समझ होना चाहिए दो बातें हमारी समझ हरूफ़ और हराक़त इनके समझ आ गई अभी इधर से हम आगे चलेंगे हरूफ और हराकत से आगे चलेंगे के एक हमने पढ़े हैं हरूफ दूसरा हमने पढ़ी है हराकात ये दोनों मिलकर हरूफ और हराकात दोनों जब मिलते हैं तो बन जाता है लफ्ज़ क्या बन जाता है लफ्ज़ बन जाता है पहले तो ये देख मिसालें कि हरूफ़ और हराकत के मिलने से लफ्ज़ कैसे बनता है मिसाल हम मैंने आपसे वादा किया था कि ज़्यादा मिसालें हम कहाँ से लेंगे आपके ही टॉपिक से तो नाइन्थ क्लास का अगर तर्ज़मा देखें सूरह मरियम का तो सूरह मरियम में जो तर्जमा आ रहा है हजरत इलाम ने जा फरमायाब्ला तो वही देख लें ज़रा उन्हीं पर डिस्कशन कर लेते हैं कि काफ़ है अला लफज आता है पहले तो सबसे पहले उसका काफ़ है फिर प्लस अलिफ है प्लस लाम है तीन हरफ उसमें इस्तेमाल हुए हैं तो इनके साथ जब हराकत लगाए इनको इकट्ठा किया काफ की आधी शक्ल आ गई आगे अलिफ आ गई तो काफ के ऊपर जबर लगा दी तो लाम के ऊपर भी जबर लगा दी तो क्या बन गया पाला तो इधर जब अलग अलग थे हरूफ थे जब इकट्ठे हो गए ऊपर हराकत आ गई तो क्या बन गया लफ्ज बन गया है इन्नी अलिफ है, है उसके बाद नून है प्लस दो नून है दूसरा नून भी लगा लें छोटी या लगाएं। और यहाँ पे आकर इनको जब इकट्ठा किया तो अलिफ आ गया नून को अरबी में लिखने का दो हरफ जब बाजें उनको लिखने का तरीका क्या है ये बात चलें इधर ही समझ में आ जाएगी थोड़ी सी फिर बाद में इस पर डिटेल बात करेंगे कि इसके ऊपर छद लगा दी जाती है हर अक़ात लगाएं हमजा के नीचे जेर आ गई नून के नीचे भी जेर है यहाँ पे जज्व है तो इन तो ये हरूफ जो थे अलग अलग ये एक लफ्ज की छक्ल में आ गए तो आगे अब देख लें आयन है प्लस बा है प्लस दाल है तो जब इनको हमने इकट्ठा किया तो आयन के ऊपर सबरागी बा साकिन है यानी जगम की निशानी है और उसके बाद दाल के ऊपर पेश हासिल में ये अकेला जब हो उधर क्योंकि मरक्ब बनकर है अब्दुल्ला तो जब अकेला होगा तो अब होगा ये लफ्ज आप वैसे देखें कि बहुत सारे हरूफ अस्सी परसेंट ऐसे हैं जिनके ऊपर तनवीन आती है अरबी में जितने भी सब हैं तो ज्यादा के ऊपर तनवीन आती है तो अब दुन ये इस सूरत में फिर तनवीन कब खत्म होती है ये आगे की वजह है तो अब इस तरह ये हरूफ ये हरूफ थे यहाँ पे आके लफ्ज बन गए यानी ये अल्फाज बन गए हैं अभी ये बात समझ में इतनी आ गई कि हरूफ और हराकत जब मिलते हैं तो लफ्ज बन जाते हैं और ये बात उर्दू में भी हम पढ़ चुके हैं इंग्लिश में भी किसी हद तक पढ़ते हैं कि ये जन वो लेटर जब मिलते हैं आपस में तो कैसे वर्ड बनते हैं या उर्दू हम पढ़ते हैं लफ्ज कैसे बनता है ये बात तो हम पढ़ते हैं तो यहां पे हमने प्रैक्टिकल जरा अरबी अंदाज में भी इसको देख लिया कि लफ्ज़ कैसे बनता है अभी लफ्ज़ तक हमें बात समझ में आ गई है अभी लफ्ज़ से हम आगे चलेंगे कि लफ्ज़ से आगे क्या बात है लफ्ज़ लफ्ज़ को अरबी जुबान में कहते हैं कलीमा तुन कलीमा तो काफ़ के ऊपर ज़बर लाम के नीचे शेर नीम के ऊपर ज़बर का पतन कलीमा तुन तो आप इसको हम उर्दू में क्या कहते हैं कलमा तो ये तो अरबी में भी हम ये कहते हैं मिसाल के तौर पर अरबी में जब हर्फ को करते करता है आखिरी हर्फ को साकन कर देते हैं जब भी हम पढ़ते हैं ये तो पढ़ने का तरीका क्या क्या है साकन करने का तरीका क्या है कि जब गोलता आ जाए इसको कैसे साकन किया जाता है इसके ऊपर जो नुक्ते होते हैं वो भी नहीं पढ़े जाते और जो हरकत होती है वो भी नहीं पड़ी जाती तो दोनों जब नहीं पढ़ेंगे पीछे जाएगी हाँ तो मीम हा मी मत कलीमा तो कलीमा बन गए लफ्ज बस उर्दू में थोड़ा सा बाद दफा हालांकि लफ्ज कलीमा ही है जो बाद कलमा क्या देते तो कलीमा कलीमा की बात अभी कलीमे दो किस्म के हैं होते हैं बेमाना कलम जिसका कोई माना नहीं होता है एक होता है बा माना तो जो बेमाना है उसके बारे में हमने बात नहीं करनी हमने करनी है बा माना के बारे में जिसका माना होता है बेमाना वो है जिसका कोई माना ना हो उसके बारे में हम जिसको तो मोहम्मद वगैरह कहते हैं नाम में इसलिए ज्यादा नाम नहीं बता रहा हूँ कि ताकि बात बिल्कुल सादा सादा और आसान रहे तो जिसका कोई माना नहीं है उसके बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं जिसका कोई माना होता है जो किसी माने में इस्तेमाल होता है उसकी हम बात करने जा रहे हैं आज तो माना बा माना जो कलमा है उसकी हम बात करने जा रहे हैं तो वो क्या है उर्दू में भी हम पढ़ चुके हैं बारहा उसे उर्दू में हम इसे बारहा पढ़ चुके हैं कलिमा क्या होता है लफज है फिर इसकी अकसाम कितनी है? बामानी जो कलिमा होता है जिसका माना होता है उसकी अकसाम कितनी है उसकी अकसाम है तीन इसम फेल और हरफ उधमे भी पढ़ते हैं इसम फेल हरफ तरीफे भी पढ़ते हैं इनकी इसम क्या है थी? किसी शख्स जगह या चीज के नाम को करते हैं फेल क्या है किसी काम का नाम है सादा सा अगर बात करें कि ऐसा कलमा जिसमें किसी काम का करना होना सहना पाया जाए इस अंदाज में पढ़ लेते हैं और हरफ क्या है वो जो अकेला अपने मानी नहीं करता किसी दूसरे कलमा के साथ इसम के साथ या फेल के साथ मिलकर अपने मानी वाजिया करता है तो मोटे तौर पर हम ये जानते हैं पहले से तो बात यहाँ पे ये दो चीजें हमारे ट्रेन में रहनी चाहिए इन दोनों को हमने पढ़ना है सब पहले और फिर फेल बाद में ये जो है ये दोनों के साथ खुद खुद ही पढ़ा जाएगा साथ साथ ही असल यहां जो बहस है वो दोनों थी इनके बीच में सब की समझ आ जाए तो आधे जुमले वो हैं जो इसम से ही बनते हैं दो इसम आपस में मिल जाए तो जुमला बन जाता है तीन मिल जाए दो तो बन जाता है बाद अगर फेल की जरूरत ही नहीं पड़ती तो इसम की समझ आ जाए तो कितनी समझ आ जाएगी तो जो फेलिया जुमले हैं वो फेल से बन जाएंगे बहरल इन चीज़ों की समझ आ गई चीज़ें हमने पढ़ ली कि हर्फ हरूफ हैं प्लस हरकत बनता है लफ्ज़ लफ्ज़ को अरबी में कहते हैं कलीमा और कलीमा की तीन अकसाम है इसम फेल हरफ उर्दू में भी यही पढ़ते हैं और देखें अरबी में सिर्फ इन पर बहस करनी है और उर्दू में भी इन पर ही करते हैं जबकि इसकी नस्बत जब इंग्लिश पढ़ते हैं तो देर आर एट पार्ट्स ऑफ स्पीच कितने पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ लेते हैं आठ आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ भी लेते हैं नाउन डेफिनेशन उसकी काइंस और फिर उनकी है फिर प्रोनाउन uh, उनकी उसकी डेफिनेशन फिर उनकी काइंड्स उनकी डेफिनेशन और उसके बाद उसकी भी मुख्तु पॉइंट्स और साथ है और उसके बाद एडवाब उसके कंजक्शन इंटरजेक्शन प्रपोजिशन ये सारी चीजें हम पढ़ते हैं और याद भी करते हैं तो यहाँ पे तो है ही तीन तीन पर करनी है तो अरबी कदरे आसान है समझना इंग्लिश की नस्बत लेकिन मसला सिर्फ ये है कि वो बार बार पढ़ते हैं और हमें पढ़ाई जाती है और ये हमारे सिलेबस से ही ख़त्म कर दी गई है हमें सिखाई नहीं जाती सिलेबस का हिस्सा नहीं बनाया जाता तो इसलिए जो इरादा रखता है वो कोशिश करें साथ साथ पढ़ते जाएँ ताकि हम बुनियादी चीज़ें इसकी सीख लें जजाक खैर